ହାଇ ହ୍ୟାଲୋ ନମସ୍କାର, ମୁଁ ସନ୍ଧ୍ୟା ଆପଣଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି ବିଗିନର୍ସ ଚ୍ୟାନେଲକୁ। ତ ମୁଁ ପୁଣି ଆପଣଙ୍କ ପାଇଁ ଆଜି ଗୋଟେ ନୂଆ ଇନଫର୍ମେଟିଭ୍ ଭିଡ଼ିଓ ନେଇ ଆସିଛି, ଯେଉଁଥିରେ କି ଆମେ ଜାଣିବା 2020ରେ ଯେଉଁ ପ୍ରିଭିୟସ୍ଲି OSSS ତରଫରୁ ନର୍ସିଂ ଅଫିସର ଭାକାନ୍ସି ବାହାରିଥିଲା, ତ ସେଥିରେ କେମିତି କ'ଣ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଆସିଥିଲା ଆମର ଏକ୍ଜାମ୍ରେ। ତ ଆପଣଙ୍କର ଗୋଟେ ଆଇଡ଼ିଆ ହୋଇଯିବ, ଆଗକୁ ଯେଉଁ 11,242 ପୋଷ୍ଟ ଆସୁଛି, ତ ଆପଣମାନେ ଭଲସେ ପ୍ରିପେୟାର ହୋଇଯିବେ। ଆଉ ଏମିତି ବି ଏ ଯେଉଁ ସବୁ କୋଶ୍ଚିନ୍ ମେ ବି ରିପିଟେଡ଼୍ ହୋଇପାରେ କିଛିଟା କୋଶ୍ଚିନ୍ ଅଲଗା ଏକ୍ଜାମ୍ରେ, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଲାଷ୍ଟରେ ଦେଖନ୍ତୁ, ଆଉ ଯେଉଁମାନେ ବି ନୂଆ ଅଛନ୍ତି ଏ ଚ୍ୟାନେଲରେ ଦୟାକରି ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରନ୍ତୁ, ଆଉ ଭିଡ଼ିଓ ଭଲ ଲାଗିଲେ ଲାଇକ୍ କମେଣ୍ଟ ସେୟାର ନିଶ୍ଚୟ କରନ୍ତୁ। ତ 84ଟା କୋଶ୍ଚିନ୍ ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା ପାଇଁ ବହୁତ ଭିଡ଼ିଓଟି ଲେନ୍ଦି ହୋଇଯିବ, ତ ସେଥିପାଇଁ ମୁଁ ଏଇ ଭିଡ଼ିଓରେ ଅଧା କୋଶ୍ଚିନ୍ ଡିସ୍କସନ୍ କରିଦେଇଛି, ତ ନେକ୍ସଟ ମୁଁ ଆଉ ଗୋଟେ ଭିଡ଼ିଓ ବନେଇଦେବି। ତ ଆସନ୍ତୁ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା। ତ ଆମର ଯେଉଁ 2020ରେ ନର୍ସିଂ ଅଫିସର ପାଇଁ ଭାକାନ୍ସି ବାହାରିଥିଲା ଆଉ ତାର ଯେଉଁ ଏକ୍ଜାମିନେସନ୍ ହୋଇଥିଲା, ତ ତାର ଆମେ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଆନ୍ସର୍ ଡିସ୍କସନ୍ କରୁଛେ। ତ 16 ନମ୍ବର କୋଶ୍ଚିନ୍, ହୋୟାର୍ ଡଜ୍ କ୍ୟାଥେଟର୍ ଇନ୍ସର୍ଟେଡ୍ ଥ୍ରୋ ଫର୍ ଲେଫ୍ଟ ସାଇଡେଡ୍ କାର୍ଡିଆକ୍ କ୍ୟାଥେରେସନ୍। ତ ଅପ୍ସନ୍ ଅଛି ଆଣ୍ଟିକ୍ କ୍ୟୁବେଟାଲ୍ ଭେନ୍, ଅପ୍ସନ୍ ବି ରାଡ଼ିଆଲ୍ ଭେନ୍, ଅପ୍ସନ୍ ସି ଫିମୋରାଲ୍ ଭେନ୍, ଅପ୍ସନ୍ ଡି ଫିମୋରାଲ୍ ଆର୍ଟେରୀ, ଅପ୍ସନ୍ ସି ଅପ୍ସନ୍ ଡି ଫିମୋରାଲ୍ ଭେନ୍। ତ ଆର ଠିକ୍ ଆନ୍ସର୍ ହେଉଛି ଅପ୍ସନ୍ ସି ଫିମୋରାଲ୍ ଆର୍ଟେରୀ। ତ ନେକ୍ସଟ 17 ନମ୍ବର, ହୋୟାର୍ ଡୁ ୟୁ ମିନ୍ ବାଇ ସିଷ୍ଟୋଲିକ୍ ବିପି। ହିଷ୍ଟୋଲିକ୍ ବିପି କହିଲେ ଆମେ କ'ଣ ବୁଝିବା? ଅପ୍ସନ୍ ଏ ଦ ପ୍ରେସର୍ ୱିଦିନ୍ ଦ ଆର୍ଟେରିଜ୍ ଡ୍ୟୁରିଂ ଡାଇଲାଟେସନ୍ ଅଫ୍ ଲେଫ୍ଟ ଭେଣ୍ଟ୍ରିକଲ, ଅପ୍ସନ୍ ବି ଦ ପ୍ରେସର୍ ୱିଦିନ୍ ଦ ଆର୍ଟେରିଜ୍ ଡ୍ୟୁରିଂ କଣ୍ଟ୍ରାକ୍ସନ୍ ଅଫ୍ ଲେଫ୍ଟ ଲେଫ୍ଟ ଆଟ୍ରିୟମ୍, ଅପ୍ସନ୍ ସି ଦ ପ୍ରେସର୍ ୱିଦିନ୍ ଦ ଆର୍ଟେରିଜ୍ ଡ୍ୟୁରିଂ କଣ୍ଟ୍ରାକ୍ସନ୍ ଅଫ୍ ଲେଫ୍ଟ ଭେଣ୍ଟ୍ରିକଲ୍ସ, ଅପ୍ସନ୍ ଡି ଦ ପ୍ରେସର୍ ୱିଦିନ୍ ଦ ଆର୍ଟେରିଜ୍ ଡ୍ୟୁରିଂ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ କାର୍ଡିଆକ୍ ଡାଇଷ୍ଟୋଲ୍। ତ ଆର ଠିକ୍ ଆନ୍ସର୍ ହେଉଛି ଅପ୍ସନ୍ ସି ଦ ପ୍ରେସର୍ ୱିଦିନ୍ ଦ ଆର୍ଟେରିଜ୍ ଡ୍ୟୁରିଂ କଣ୍ଟ୍ରାକ୍ସନ୍ ଅଫ୍ ଲେଫ୍ଟ ଭେଣ୍ଟ୍ରିକଲ୍। ଲେଫ୍ଟ ଭେଣ୍ଟ୍ରିକଲ୍ର କଣ୍ଟ୍ରାକ୍ସନ୍ ପରେ ଆମର ଯେଉଁ ଯେତିକିଟା ବି ରହିଯାଏ ପ୍ରେସର୍, ତାକୁ ଆମେ ବ୍ଲଡ୍ ପ୍ରେସର୍ କହିଥାଉ। ତ କୋଶ୍ଚିନ୍ ନମ୍ବର 18, ହ୍ୱାଇଲ୍ ମେଜରିଂ ବ୍ଲଡ୍ ପ୍ରେସର୍ ଇନ୍ ଅପର୍ ଆର୍ମ, ଦ ଚେଷ୍ଟ ପିସ୍ ଅଫ୍ ଷ୍ଟେଥୋସ୍କୋପ୍ ଇଜ୍ ପ୍ଲେସ୍ଡ ଓଭର୍ ହ୍ୱିଚ୍ ଅଫ୍ ଦି ଫଲୋଇଂ ଆର୍ଟେରୀ। ତ ଆମେ ଯେତେବେଳେ ବ୍ଲଡ୍ ପ୍ରେସର୍ ମାପୁ, ତ ଆମେ କେଉଁ ଆର୍ଟେରୀ ଉପରେ ଷ୍ଟେଥୋସ୍କୋପ୍ର ପିସ୍ଟା ଚେଷ୍ଟ ପିସ୍ଟାକୁ ଥୋଇବା ଥୋଉ? ତ ଅପ୍ସନ୍ ଅଛି ଏ ଅଲନାର୍, ଅପ୍ସନ୍ ବି ରାଡ଼ିଆଲ୍, ଅପ୍ସନ୍ ସି ବ୍ରାକିଆଲ୍, ଅପ୍ସନ୍ ଡି ଆକ୍ଜିଲାରୀ। ତ ଆର ଠିକ୍ ଆନ୍ସର୍ ହେଉଛି 18 ନମ୍ବରର ଅପ୍ସନ୍ ସି, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ବ୍ରାକିଆଲ୍, ତ ବ୍ରାକିଆଲ୍। ତ 19 ନମ୍ବର କୋଶ୍ଚିନ୍, ନିଡ଼ିଲ୍ସ ସିରିଞ୍ଜେସ୍ ସ୍କାଲ୍ପେଲ୍ସ ଆଣ୍ଡ ବ୍ଲେଡ୍ସ ଆର୍ ଡିସ୍ପୋଜ୍ଡ ଇନ୍। ତ ଅପ୍ସନ୍ ଅଛି ଅପ୍ସନ୍ ଏ ବ୍ଲାକ୍ ବ୍ୟାଗ୍, ଅପ୍ସନ୍ ବି ବ୍ଲୁ ବ୍ୟାଗ୍, ଅପ୍ସନ୍ ସି ୟେଲୋ ବ୍ୟାଗ୍, ଅପ୍ସନ୍ ଡି ରେଡ୍ ବ୍ୟାଗ୍। ତ ଆର ଠିକ୍ ଆନ୍ସର୍ ହେଉଛି ଆକ୍ଚୁଆଲି ହେଉଛି ହ୍ୱାଇଟ୍ ବ୍ୟାଗ୍, କିନ୍ତୁ ଯେହେତୁ ଆର କିଛି ଅପ୍ସନ୍ ଦେଇନି, ଏଇଟା ଗ୍ରେସ୍ ମାର୍କ ମିଳିଥିଲା। ତ ନେକ୍ସଟ କୋଶ୍ଚିନ୍ 20 ନମ୍ବର, ଷ୍ଟେରିଲାଇଜେସନ୍ ଅଫ୍ ଏଣ୍ଡୋସ୍କୋପ୍ ଇଜ୍ ଡନ୍ ବାଇ, ଅପ୍ସନ୍ ଏ ବାଇ ଅଟୋକ୍ଲେଭିଂ, ଅପ୍ସନ୍ ବି ବାଇ ୟୁଭିରେଜ୍, ଅପ୍ସନ୍ ସି ବାଇ 2% ଫେନଲ୍, ଅପ୍ସନ୍ ଡି ବାଇ 2% ଗ୍ଲୁଟେରାଲଡିହାଇଡ୍। ତ ଆର ଠିକ୍ ଆନ୍ସର୍ ହେଉଛି ଅପ୍ସନ୍ ଡି 2% ଗ୍ଲୁଟେରାଲ୍ ଡିହାଇଡ୍, ଠିକ୍ ଅଛି। 21 ନମ୍ବର, ହ୍ୱିଚ୍ ଅଫ୍ ଦି ଫଲୋଇଂ ଭିଟାମିନ୍ ଏନ୍ହାନ୍ସେସ୍ ବ୍ଲଡ୍ କ୍ଲଟିଂ। ତ ଏ ଭିଟାମିନ୍ ଭିତରୁ କେଉଁ ଭିଟାମିନ୍ ଆମର ବ୍ଲଡ୍ କ୍ଲଟିଂରେ ଏନ୍ହାନ୍ସ କରେ? ତ 21 ନମ୍ବର ଏ ଅପ୍ସନ୍ ଏ ଭିଟାମିନ୍ କେ, ଅପ୍ସନ୍ ବି ଭିଟାମିନ୍ ବି, ଅପ୍ସନ୍ ସି ଭିଟାମିନ୍ ସି, ଅପ୍ସନ୍ ଡି ଭିଟାମିନ୍ ଏ। ତ ଆର ଠିକ୍ ଆନ୍ସର୍ ହେଉଛି, ସମସ୍ତେ ଜାଣିଥିବେ ଅପ୍ସନ୍ ଏ ହେଉଛି ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍, ଯେଉଁଟାକି ରହିଲା ଆମର ଭିଟାମିନ୍ ଏ, ଭିଟାମିନ୍ କେ, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ନେକ୍ସଟ ଯିବା 22 ନମ୍ବର, ଫର୍ ହ୍ୱାଟ୍ ପର୍ପୋଜ୍ ପାରାଫିନ୍ ବାଥ୍ ଇଜ୍ ୟୁଜ୍, ଅପ୍ସନ୍ ଏ ବର୍ନ, ଅପ୍ସନ୍ ବି ରିମାଟେଡ୍ ଆର୍ଥ୍ରାଇଟିସ୍, ଅପ୍ସନ୍ ସି ଆବ୍ଡୋମିନାଲ୍ ଡିଷ୍ଟେନ୍ସନ୍, ଅପ୍ସନ୍ ଡି ଏଡିମା। ତ କ'ଣ କହିଛି ନା, ଆମର ପାରାଫିନ୍ ବାଥ୍ କ'ଣ ପାଇଁ ୟୁଜ୍ ହୁଏ? ତ ଆର ଠିକ୍ ଆନ୍ସର୍ ହେଉଛି ଅପ୍ସନ୍ ବି, ଯେଉଁଟାକି ରହିଲା ରିମାଟେଡ୍ ଆର୍ଥ୍ରାଇଟିସ୍। ଆମର ଯେଉଁ ରିମାଟେଡ୍ ଆର୍ଥ୍ରାଇଟିସ୍ ଥାଏ, ତାଙ୍କର ପାରାଫିନ୍ ବାଥ୍ ୟୁଜ୍ କରାଯାଏ, ଯେଉଁ କିଛି ବି ଯେଉଁ ଆମର ଜଏଣ୍ଟ ଫଏଣ୍ଟରେ ପେନ୍ ହୁଏ, ତ ସେଥିପାଇଁ ପାରାଫିନ୍ ବାଥ୍ ୟୁଜ୍ ହୁଏ ରିଲିଫ୍ ପାଇଁ, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ନେକ୍ସଟ ନେକ୍ସଟ ଅଛି 23 ନମ୍ବର, ହ୍ୱାଟ୍ ଇଜ୍ ଦ ନର୍ମାଲ୍ ସାଇଜ୍ ଲେନ୍ଥ ୱିଡ୍ଥ ଆଣ୍ଡ ଥିକ୍ନେସ୍ ଅଫ୍ ନନ୍ ପ୍ରେଗନାଣ୍ଟ ୟୁଟେରସ୍ ଇନ୍ ଆନ୍ ଆଡଲ୍ଟ। ତ ଆଥିରେ ଅପ୍ସନ୍ ଏ ଦେଇଛି 7.5 × 2.5 × 1.5 cm, ଅପ୍ସନ୍ ବି ଦେଇଛି 5 × 2 × 1 cm, ଅପ୍ସନ୍ ସି ଦେଇଛି 12.5 × 10 × 2.5, ଅପ୍ସନ୍ ଡି ଦେଇଛି 7.5 × 5 × 2.5 cm। ତ ଆର ଠିକ୍ ଆନ୍ସର୍ ହେଉଛି 23 ନମ୍ବରର ଅପ୍ସନ୍ ଡି, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ 7.5 ଲେନ୍ଥ, 5 ୱିଡ୍ଥ ଆଣ୍ଡ ଥିକ୍ନେସ୍ ଇଜ୍ 2.5 cm, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ତାପରେ ଯିବା ଆମେ 24 ନମ୍ବରକୁ, 24 ନମ୍ବରର କୋଶ୍ଚିନ୍ ହେଉଛି ଆଟ୍ ହ୍ୱାଟ୍ ଟାଇମ୍ ବ୍ଲଡ୍ ସାମ୍ପଲ୍ ସୁଡ଼୍ ବି କଲେକ୍ଟେଡ୍ ଫ୍ରମ୍ ଦି ପେସେଣ୍ଟ ୱିଥ୍ ମ୍ୟାଲେରିଆ। ମ୍ୟାଲେରିଆ ପେସେଣ୍ଟର ଆମେ କେଉଁ ଟାଇମ୍ରେ ବ୍ଲଡ୍ କଲେକ୍ଟ କରିବା?
ऑप्शन ए व्हेन टेम्परेचर इज नॉर्मल, ऑप्शन बी व्हेन फेवर इज जस्ट स्टार्टेड, ऑप्शन सी आफ्टर टेकिंग मील, ऑप्शन डी आर द हाई लेवल ऑफ फेवर। तो आर ठीक आंसर हूँ ऑप्शन बी दैट इज व्हेन फेवर इज जस्ट स्टार्टेड। फेवर इज जस्ट स्टार्टेड तो आम से ब्लड कलेक्ट करवा ठीक अच्छे। 25 नंबर क्वेश्चन 500 mg ऑफ ए ड्रग इज ऑर्डर्ड, इट इज सप्लाइड इन टैबलेट्स ऑफ 1 mg पर टैबलेट, हाउ मेन टैबलेट्स शुड बी एडमिनिस्टर्ड। तो यहाँ टोटल क्वेश्चन भूल था, यहाँ ग्रेस मार्क मिली। एक्चुअली ये हेबा कथा 1 ग्राम, 1 ग्राम होते हेता 0.5 ऑफ टैबलेट ठीक अच्छे। तो यहाँ तो ग्रेस मार्क मिलता। तो नेक्स्ट जी, तो नेक्स्ट अच्छे 26 नंबर, व्हाट इज नोन आज एक्सरे स्टडी ऑफ द फालोपियन ट्यूब। एक्सरे स्टडी ऑफ फालोपियन ट्यूब को आम कौन कह, ऑप्शन ए सोनोग्राफी, ऑप्शन बी कोलेसिस्टोग्राफी, ऑप्शन सी माइलोग्राफी, ऑप्शन डी सल्फिंजियोग्राफी। तो आर जानी आम फालोपियन रिलेटेड किसी आसे आम आसे सल्फिंजो ये लगे। तो फालोपियन ट्यूब्र इनफेक्शन जमी सल्फिंजाइटिस सेमती स्टडी ऑफ एक्सरे ऑफ फालोपियन ट्यूब आम ऑप्शन डी सल्फिंजियोग्राफी। तो ठीक आंसर ऑप्शन डी ठीक अच्छे। नेक्स्ट जी 27, द एंगल ऑफ द सिरिंज एंड नीडल ऑफ इन फॉर इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन इज, आम जो इंट्रामस्कुलर IM इंजेक्शन देवा तो आम एंगलटा के रहे। तो आर ठीक आंसर हूँ 90 degrees। तो ऑप्शन ए हूँ राइट आंसर 27 नंबर र 90 डिग्री। तो देन आम 28 नंबर जीवा, नर्स शुड बी आवर दैट व्हिच ऑफ द फॉलोइंग मेडिकेशन इज नेवर गिवन डायरेक्टली इंट्रावेनसली एज ए सेफ्टी मेजर। तो 28 नंबर ऑप्शन अच्छी ए कैल्शियम ग्लुकोनेट, ऑप्शन बी डेक्ट्रोज, ऑप्शन सी लासिक्स, ऑप्शन डी पोटासियम क्लोराइड। तो 28 नंबर रो ठीक आंसर होची ऑप्शन डी, एटा आपण निश्चय मन रखंतु। कारण आमको जदि पोटासियम क्लोराइड डायरेक्ट दिया हुए आईवी रे, एक तो आईवी रो किछि भी माने तागर तो बहुत साइड इफेक्ट अच्छे आम हार्ट उपर बहुत डायरेक्ट इफेक्ट पकाए, मे बी हार्ट भी आरेस्ट हो पाए। तो से टोटाली मना होता है कि डायरेक्ट आईवी पोटासियम क्लोराइड को देवाई ठीक अच्छे। तो आम नेक्स्ट जीवा 29 नंबर अच्छी, व्हिच ऑफ द फॉलोइंग कैन बी डिटेक्टेड बाय बेनेडिक्ट्स टेस्ट इन ए यूरिन सैंपल, ऑप्शन ए प्रोटीन, ऑप्शन बी बाइल सॉल्ट, ऑप्शन सी ग्लूकोज, ऑप्शन डी कीटोन। तो आर ठीक आंसर होची ऑप्शन सी ग्लूकोज। तो ठीक अच्छे, आमर बेनेडिक्ट टेस्ट कौन पाई करा जाए ना ग्लूकोज डिटेक्ट करिबा पाई, यूरिन रे आमर ग्लूकोज अच्छी ना नहीं। तो ये सब क्वेश्चन मुझे डिस्कशन करिबार कारण हूँ आपण मैंने जानतु कि केमती कौन क्वेश्चन आसे। तो से क्वेश्चन सब डिस्कशन करुच्ची, मे भी गोटे दुटा क्वेश्चन भी सेमती माने ना कि आसबोनी, तो मे भी रिभाइज हो आसपे ठीक अच्छे। आम ए 30 नंबर क्वेश्चन को जीवा, द नॉर्मल प्लेटलेट काउंट इन ह्यूमन ब्लड इज अबाउट, ऑप्शन ए 70,000 to 90,000 mmq ब्लड, ऑप्शन बी 150,000 to 350,000, ऑप्शन सी 50,000 to 350,000, ऑप्शन डी 4,000 to 11,000। तो 30 नंबर रो ठीक आंसर होची ऑप्शन बी दैट इज 150,000 to 350,000। तो जदि आम WBC पचार था आमको आम राइट आंसर होता ऑप्शन डी दैट इज 4,000 to 11,000 mmq ब्लड। तो देन आम जीवा 31 नंबर, व्हाट इज द कलर कोडिंग ऑफ नाइट्रस ऑक्साइड सिलेंडर। तो आमर जो नाइट्रस ऑक्साइड सिलेंडर था कलर कोडिंग कौन, ऑप्शन ए रेड, ऑप्शन बी फ्रेंच ब्लू, ऑप्शन सी ब्लैक विथ व्हाइट शोल्डर्स, ऑप्शन डी ब्लैक। तो आर ठीक आंसर होची ऑप्शन बी दैट इज फ्रेंच ब्लू। तो 31 नंबर ठीक आंसर होची ऑप्शन बी, जदि आमर ऑक्सीजन दे था ऑक्सीजन होची ब्लैक विथ व्हाइट शोल्डर। तो 32 करेक्ट मेथड फॉर कैलकुलेटिंग EDD। तो यहाँ भी बहुत समय आसे क्वेश्चन रिपीटेड भी हो आसे बहुत थर। तो ऑप्शन ए लास्ट डे ऑफ फर्स्ट पीरियड प्लस 280 days, ऑप्शन बी लास्ट डे ऑफ लास्ट मेंस्ट्रुअल पीरियड प्लस 280 days, ऑप्शन सी फर्स्ट डे ऑफ लास्ट मेंस्ट्रुअल पीरियड प्लस 200 days, ऑप्शन डी फर्स्ट डे ऑफ लास्ट मेंस्ट्रुअल पीरियड प्लस 280 days प्लस 7 days। तो 32 नंबर आम ग्रेस मार्क मिलता, किंतु आम EDD कैलकुलेटिंग कौन को ये अप्लाई करा जाए ना, फर्स्ट डे ऑफ लास्ट मेंस्ट्रुअल साइकिल प्लस 9 months प्लस 7 days, 9 months प्लस और माइनस 7 days ठीक अच्छे। तो आम EDD कैलकुलेशन थ्योरीटा आम अप्लाई करा जाए।
क्वेश्चन नंबर 33 व्हिच पोजीशन यूज्ड इन लैप्रोस्कोपिक स्टेरिलाइजेशन फीमेल शुड बी प्लेस्ड इन तो 33 नंबर ऑप्शन ए लिथोटोमी ऑप्शन बी लेफ्ट लैटरल पोजीशन ऑप्शन सी सुपाइन पोजीशन ऑप्शन डी नी चेस्ट पोजीशन तो 33 नंबर रो ठीक आंसर होची ऑप्शन ए दैट इज लिथोटोमी पोजीशन तो हमें 34 नंबर क्वेश्चन को जीवा 34 नंबर क्वेश्चन देची व्हिच ब्लड ग्रुप इज नोन एज द यूनिवर्सल डोनर तो हमें को ब्लड ग्रुप को यूनिवर्सल डोनर बाय कहे तो दैट इज तार सही आंसर होची 34 दैट इज ऑप्शन ए ओ ग्रुप को हमें यूनिवर्सल डोनर कहे आ ए बी ग्रुप को हमें यूनिवर्सल रिसिपिएंट बोली कहे तो क्वेश्चन नंबर 35 व्हिच ऑफ द फॉलोइंग ड्रग्स दैट कॉज एक्सपल्शन ऑफ गैस फ्रॉम द इंटेस्टिनल ट्रैक्ट तो ए लैक्सेटिव बी कैथेटिक सी कैमिनेटिव्स डी एस्ट्रिंजेंट तो 35 रो ठीक आंसर होची ऑप्शन सी दैट इज कार्मिनेटिव्स 36 क्वेश्चन फॉर इफेक्टिव स्टेरिलाइजेशन स्टीम इन एन ऑटोक्लेव शुड बी एट ए प्रेशर ऑफ 15 पाउंड्स पर स्क्वायर इंच फॉर 30 मिनट एंड एट ए टेम्परेचर ऑफ हमर ऑटोक्लेविंग रे केते टेम्परेचर मेंटेन करबा पई कह जाय माने दिया हुए तो 36 नंबर रो ठीक आंसर होची ऑप्शन सी दैट इज 121 डिग्री सेल्सियस क्वेश्चन नंबर 37 फ्रोजन डीपीटी वैक्सीन डिप्थेरिया पर्टोसिस एंड टिटानस फ्रोजन डीपीटी वैक्सीन शुड बी ए ब्रॉट टू रूम टेम्परेचर बिफोर यूज बी डिस्कार्डेड सी अलाउड टू मेल्ट बिफोर यूज डी सेकेंड थ्रोली बिफोर यूज तो तार सही आंसर होची ऑप्शन बी दैट इज ब्रॉट टू सॉरी डिस्कार्डेड ठीक अछि हमर डिस्कार्डेड तांको कर दिया जीव क्वेश्चन नंबर 38 व्हेन ए ड्रग इज टू बी गिवन एट बेड टाइम व्हिच ऑफ द फॉलोइंग कोडेड इंस्ट्रक्टेड इज यूज्ड ऑप्शन ए एसओएस ऑप्शन बी ओडी ऑप्शन सी एचएस ऑप्शन डी एससी तो आर ठीक आंसर होची ऑप्शन सी एचएस दैट इज एचएस मींस बेड टाइम तो ए राम जेम एसओएस मींस इफ नेसेसरी ओडी मींस वन इन सी डे तो नेक्स्ट जीवा क्वेश्चन नंबर 39 द टर्म यूज्ड टू डिस्क्राइब ब्लड इन द यूरिन इज हमर ऑप्शन ए ग्लाइकोसुरिया ऑप्शन बी हेमाचुरिया ऑप्शन सी पायुरिया ऑप्शन बी अल्बुमिनुरिया तो क्वेश्चन नंबर 39 रा आंसर होची ऑप्शन बी राइट आंसर हेमाचुरिया ठीक अछि देन 40 क्वेश्चन यूरिन सैंपल फॉर कल्चर इज कलेक्टेड फ्रॉम फर्स्ट यूरिन लास्ट यूरिन मिडस्ट्रीम यूरिन फर्स्ट एंड लास्ट यूरिन तो 40 नंबर क्वेश्चन होची ऑप्शन सी मिडस्ट्रीम यूरिन तो 41 नंबर व्हाट इज द इंस्ट्रूमेंट शोन बिलो हमर जो एटा इंस्ट्रूमेंट दे जाई छी आपन ए इमेज बेस्ड क्वेश्चन बहुत आसे तो एटा के आपन माने बहुत इमेज बेस्ड क्वेश्चन हि कले हि आपन मानकर गोटे किछ आईडिया पाइबो आपन करि परिबे तो आरो देखो ऑप्शन यूटेरल सॉरी यूरेथ्रल डायलेटर ऑप्शन बी ट्रकियल डायलेटर ऑप्शन सी एनुरिज्म नीडल ऑप्शन डी नॉन ऑफ द अबव तो 41 नंबर ठीक आंसर होची ऑप्शन बी दैट इज ट्रकियल डायलेटर तो 42 नंबर क्वेश्चन को जीवा 42 नंबर क्वेश्चन अछि कि व्हाट डज द फॉलोइंग ईसीजी इंडिकेट्स तो आर ऑप्शन देची ए ऑप्शन ए कंप्लीट हार्ट ब्लॉक ऑप्शन बी फर्स्ट डिग्री हार्ट ब्लॉक ऑप्शन सी सेकंड डिग्री हार्ट ब्लॉक ऑप्शन डी थर्ड डिग्री हार्ट ब्लॉक तो आर ठीक आंसर होची ऑप्शन बी फर्स्ट डिग्री हार्ट ब्लॉक तो हमर 43 नंबर क्वेश्चन को जीवा व्हाट इज दिस ए जो इमेजटा दे छी सेटा कोन 43 नंबर रो ऑप्शन ए इंट्रावेनस फ्लूइड इन्फ्यूजन सेट ऑप्शन बी ब्लड सेट ऑप्शन सी एड्रेनल लाइन ऑप्शन डी सीवीपी लाइन तो 43 नंबर रो ठीक आंसर होची ऑप्शन बी दैट इज ब्लड सेट तो ये इमती इमेज बेस्ड क्वेश्चन आपण माने बहुत कले ही आपको अटेंड करि परिबे तो 44 नंबर क्वेश्चन को चलंतु द फिजिशियन इज एग्जामिनिंग द पेशेंट्स एब्डोमेन टू डायग्नोस पॉसिबल तो एटा कोन पे डायग्नोसिस करा जाउची तो ऑप्शन ए क्यूलेंट साइन ऑप्शन बी अल्सरेटिव कोलाइटिस ऑप्शन सी अपेंडिसाइटिस ऑप्शन डी डायवर्टिक कोलाइटिस तो 44 नंबर रो ठीक आंसर होची ऑप्शन सी दैट इज अपेंडिसाइटिस ठीक अछि तो देन हमें 45 नंबर क्वेश्चन को जीवा
आइडेंटिफाई द सिंबल शोन इन फोटोग्राफ ये जो सिंबल ला देची आर सिंबल रा माने कौन ऑप्शन ए रिसाइकल वेस्ट ऑप्शन बी बायो हैजर्ड हैजर्ड वेस्ट ऑप्शन सी ई वेस्ट ऑप्शन डी फूड वेस्ट तो 45 नंबर रो ठीक आंसर होची ऑप्शन ए दैट इज रिसाइकल वेस्ट तो ए जो इमेज ता देची आई इमेज रा माने होची रिसाइकल रो रिसाइकल वेस्ट ठीक अछि देन देन 46 नंबर कोन जे द टेस्ट डन इन द पिक्चर इज टू टेस्ट द पेटेंसी ऑफ ऑप्शन ए अल्नर आर्टरी ऑप्शन बी रेडियल आर्टरी ऑप्शन सी अल्नर आर्टरी ऑप्शन डी रेडियल ऑप्शन सी अल्नर वेन ऑप्शन डी रेडियल वेन तो एटा कोन पई करा जाए ना एटा को ए जो टेस्ट ता कला बेले कौन कहार पेटेंसी चेक करिया पई ए टेस्ट करा दे एटा भी एक्चुअली हमर क्वेश्चन भूल थिला तो एटा हमर मेनली एलन टेस्ट रे करा जाए कोन पई ना एबीज को एबीजी पई ठीक अछि तो नेक्स्ट क्वेश्चन को हमें जिबा 47 आइडेंटिफाई द स्ट्रिप शोन इन द फोटोग्राफ ए जो स्ट्रिप मेडिसिन स्ट्रिप देछि एटा कोन ऑप्शन ए कंबाइंड ओसीपी ऑप्शन बी आयरन फोलिक एसिड टैबलेट ऑप्शन सी डॉट्स ऑप्शन डी एमडीटी तो 48 नंबर रो आंसर होछि हमरो एमडीटी ठीक अछि 48 नंबर को जिबा हमें कट सेक्शन ऑफ स्ट्रक्चर शोन इन द फोटोग्राफ कंटेंट्स ऑप्शन ए 1 आर्टरी 2 वेन्स ऑप्शन बी 2 आर्टरी 2 वेन्स ऑप्शन सी 2 आर्टरी 1 वेन ऑप्शन डी 1 आर्टरी 1 वेन तो 48 नंबर रो ठीक आंसर होजे ऑप्शन सी दैट इज 2 आर्टरी एंड 1 वेन ठीक अछि तो 49 नंबर इंजेक्शन टेक्निक क्यू शोन इन द फिगर इज यूज टू एडमिनिस्टर ऑप्शन ए बीसीजी ऑप्शन बी मीजल्स ऑप्शन सी हेपेटाइटिस बी ऑप्शन डी जापानीज एनसेफेलाइटिस तो 49 नंबर रो ठीक आंसर होची हमरो ऑप्शन ए बीसीजी हमरो एमटी दिया जाए न्यूबॉर्न मानंगु ठीक अछि तो 49 नंबर आंसर होची ऑप्शन ए तो नेक्स्ट जीवा 50 क्वेश्चन व्हाट ऑफ द फॉलोइंग कैन बी मॉनिटर्ड यूजिंग दिस स्टेप हम ए टिप यूज करी कोन हम मेजर करथौ मॉनिटर करथौ ऑप्शन ए न्यूट्रिशनल स्टेटस ऑप्शन बी एसआईटीस ऑप्शन सी स्कल ग्रोथ ऑप्शन डी हाइट तो 50 नंबर रो ठीक आंसर होची ऑप्शन ए दैट इज न्यूट्रिशनल स्टेटस ठीक अछि तो 51 नंबर व्हिच ग्लैंड इज रिस्पांसिबल फॉर इनिशिएटिंग द मेंस्ट्रुअल साइकिल ऑप्शन ए ओवरीज ऑप्शन बी एंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड ऑप्शन सी पोस्टीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड ऑप्शन डी हाइपोथैलेमस तो 51 नंबर रो ठीक आंसर होउची ऑप्शन बी दैट इज एंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड तो 52 नंबर पेशेंट कंप्लेंस ऑफ पेन एंड हैज रेडनेस विथ स्वेलिंग एट द साइट ऑफ आईवी द नर्स मस्ट स्टॉप इन्फ्यूजन एंड रिमूव आईवी कैनुला ऑप्शन बी स्टार्ट नाजल ऑक्सीजन ऑप्शन सी चेंज आईवी ट्यूबिंग एंड द सॉल्यूशन ऑप्शन डी अप्लाई वार्म मॉइस्ट पैक टू द रेडेंट एरिया तो 52 नंबर रो ठीक आंसर होची ऑप्शन ए दैट इज स्टॉप इन्फ्यूजन एंड रिमूव आईवी कैनुला ठीक अछि तो नेक्स्ट जीवा हमें 53 नंबर द नॉट्स इज आवर दैट द मोस्ट कॉमन असेसमेंट फाइंडिंग इन ए चाइल्ड विथ अल्सरेटिव कोलाइटिस इज ऑप्शन ए इंटेंस एब्डोमिनल क्रैम्प्स ऑप्शन बी प्रोफ्यूज डायरिया ऑप्शन सी एनल फिशर ऑप्शन डी एब्डोमिनल डिस्टेंशन तो 53 नंबर रो राइट आंसर होची ऑप्शन डी दैट इज एब्डोमिनल डिस्टेंशन ठीक अछि तो हम नेक्स्ट जीवा 54 नंबर रो 54 नंबर होची द आईवी फ्लूइड ऑफ चॉइस इन ए पेशेंट विथ सीवियर डिहाइड्रेशन तो जन सीवियर डिहाइड्रेशन आम से आईवी चॉइस कौन ना तो 54 ऑप्शन ए अच्छी 5% डेक्सट्रोज ऑप्शन बी डेक्सट्रोज नॉर्मल सालाइन जोड़ा डीएनएस ऑप्शन सी आईवी एल्बुमिन ऑप्शन डी रिंगर लैक्टेट तो 54 नंबर रो ठीक आंसर होची ऑप्शन डी दैट इज रिंगर लैक्टेट सॉल्यूशन जो हमर आरएल आसे तो आम से ही आईवी फ्लूइड को चॉइस ही ने तो 55 नंबर व्हेन इज द बेस्ट टाइम टू अचीव प्रेगनेंसी तो प्रेगनेंसी अचीव करियर बेस्ट टाइम ऑप्शन ए मिड वे बिटवीन पीरियड्स ऑप्शन बी इमीडिएटली आफ्टर मेंसेस एंड ऑप्शन सी 14 डेज बिफोर द नेक्स्ट पीरियड इज एक्सपेक्टेड ऑप्शन डी 14 डेज आफ्टर द बिगिनिंग ऑफ द नेक्स्ट पीरियड तो 55 नंबर रो ठीक आंसर होचे ऑप्शन सी 14 डेज बिफोर द नेक्स्ट पीरियड इज एक्सपेक्टेड माने आमे जेबे भी हमरो नेक्स्ट पीरियड केबे आसुचे आमे एक्सपेक्टेड करिबा तार 14 दिन पूर्व ठीक अछि तो 56 नंबर ए चाइल्ड
is to receive dexamethasone that is decadron intravenously at the ordered doses of 7.6 mg. The drug concentration in the vial is 4 mg per ml. Which of the following amount would the nurse administer? The 56 number ra thik answer hochi option C, that is 1.9 ml. The 57 number question, the first thing that a nurse must ensure when the baby's head comes out is the cord is intact. B, no part of the cord is encircling the baby's neck. Option C, the cord is still attached to the placenta. Option D, the cord is still pulsating. तो 57 नंबर रो ठीक आंसर होचे ऑप्शन बी दैट इज नो पार्ट ऑफ द कॉर्ड इज एनसर्कलिंग द बेबी स्नेक किछ भी जेम किछ पार्ट लागि नहीं ता बेबी बेक करे ठीक अछि 58 नंबर द नर्स इज प्रोवाइडिंग ए टीचिंग सेक्शन टू ए क्लाइंट हु हैज अल्सरेटिव कोलाइटिस द नर्स विल इंस्ट्रक्ट द क्लाइंट व्हिच डाइट तो हमें तले गुटे अल्सरेटिव कोलाइटिस पेशेंट पेशेंट को गुटे टीचिंग दोउचे तो नर्स ताको कोन एडवाइस करबो डाइट उपरे तो 58 नंबर रो ऑप्शन होची कार्बोहाइड्रेट कंसिस्टेंट डाइट ऑप्शन बी हाई कैलोरी डाइट ऑप्शन सी हाई कैल्शियम एंड हाई पोटेशियम डाइट ऑप्शन डी लो रेसिड्यू लो फाइबर डाइट तो 58 नंबर रो ठीक आंसर ऑप्शन डी दैट इज लो रेसिड्यू एंड लो फाइबर डाइट तो 59 नंबर व्हाट इज द मोस्ट एप्रोप्रिएट नर्सिंग इंटरवेंशन व्हाइल ट्रीटिंग ए लैसेरेशन ऑप्शन ए मॉनिटर ब्लड प्रेशर ऑप्शन बी एलिवेट द बॉडी पार्ट ऑप्शन सी अप्लाई प्रेशर ड्रेसिंग एंड हीट ऑप्शन डी अप्लाई प्रेशर ड्रेसिंग एंड आइस पैक तो 59 नंबर कोन दिस ना हम इतले लैसेरेशन को गोडे ट्रीटमेंट करछि त हम कोन माने कोन को इंटरवेंशन नेबा को नर्सिंग इंटरवेंशन तो 59 नंबर रो आंसर होछ ऑप्शन डी दैट इज अप्लाई प्रेशर ड्रेसिंग एंड आइस पैक तो इतनी कितना आज रे वीडियो तो नेक्स्ट मु 60 रु जो रहला 100 टा क्वेश्चन तो मु तार डिस्कशन करबी बहुत शीघ्र तो आपन माने दर्जर स चैनल सहित जोडी रहितांदु तो ठीक अछि दैट इज द एंड ऑफ द वीडियो यदि ए पर्यंत देखि चंदी लाइक कमेंट शेयर निश्चय करंदु रहली जय जगन्नाथ